अगर आपके घर में ये किड्स कफ सिरप है तो इसे अभी फेंक दो। गलती से अगर किसी बच्चे ने इसे पी लिया है तो उसकी जान खतरे में है। कृपया जल्दी हॉस्पिटल चले जाइए। याद है कुछ महीने पहले डाइथाइलिन ग्लाइकॉल के कंटामिनेशन की वजह से कई बच्चे कफ सिरप पीने की वजह से अपनी जान गंवा बैठे थे। फिर से एलमोंड कफ सिरप जो है इसके अंदर डाइथाइलिन ग्लाइकॉल की कंटामिनेशन पाई गई है। जरूरी नहीं है कि हर बार आपका एल्गोरिथम आपको ऐसी इंपॉर्टेंट मेडिकल इंफॉर्मेशन दे दे, इसलिए रिस्क मत लीजिए। फॉलो बटन पे क्लिक करिए।